सुन के मैं आई और मैंने बैम्बो सिल्क के ऊपर दो चार छोटे काम किए और मुझे बहुत मजा आया। मैंने उनका नाम ध्रुपद नील रखा और तब मेरे दिमाग में आया कि मैं दिस इज डूएबल, आई कैन डू इट। और जब मेरे दिमाग में ये आ गया आई कैन डू इट, तो मैं जब यहाँ से वापस गई उस बात को 2 महीने हो गए लगभग, और तब से मैं इसके बारे में सोचने लगी कि अगर मैं 100 मीटर की या 125 मीटर की बड़ी चीज़ बनाऊँ और उसको हम इसी तरीके से अपनी इंडिया की जो अपनी ओरिजिनल चीज़ें हैं, इंडिजिनस प्रोडक्ट्स हैं या कलर्स हैं या हमारा टेक्सटाइल है और हमारा एक्सपर्टीज है, उसको एक कंटेम्प्रेरी फॉर्म में कैसे ला सकते हैं। इस संदर्भ में मैंने सोचना शुरू किया और फिर शिव का ध्यान करके और फिर मैंने सोचा कि मैं उसको अगर अपनी मिथोलॉजी से भी जोड़ती हूँ तो मैं शिव को इसलिए ले रही हूँ कि शिव अर्धनारीश्वर है। पूरे विश्व में कोई भी भगवान या इंसान ऐसा नहीं है जिसका अर्धनारीश्वर से कोई संदर्भ निकलता हो, तो वो भी हमारा अपना प्योर इंडियन कॉन्सेप्ट होगा। मिथोलॉजी से मैंने एक प्योर इंडियन कॉन्सेप्ट लिया, रंग से एक प्योर इंडियन कॉन्सेप्ट लिया, कपड़े से भी एक प्योर इंडियन कॉन्सेप्ट लिया, तो तीनों को कम्बाइंड करके मेरा पर्पज़ है कि आर्ट और क्राफ्ट को अलग करके ना देखा जाए। क्राफ्ट कोई मामूली चीज़ नहीं है, उसको आर्ट के साथ मर्ज करके उसको एक वायबल चीज़ ऐसा बनाएं कि हजारों लोगों को रोज़गार भी मिले और हमारे लोग फिर से सेल्फ सफिशिएंट हो जाए। और पिछले 4 दिनों में हमने तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स किए हैं जो जल्दी ही लोगों के सामने आएंगे और शिव की कृपा रही तो हम इसे पूरे विश्व में फैलाएंगे। What you had in mind, आपके दिमाग में क्या चल रहा था आप आने से पहले, आप क्या कैसा लग रहा था संगीता, आप क्या सोच रही थी उस समय, what was your planning, what was your thinking about this all before you started? I was only thinking about Shiv. जी. And Ardhanarishwar. I started this concept only on Shivratri. जी. So that
यू नो आई स्टार्ट इट्स अ मैसिव प्रोजेक्ट सो आई थॉट कि मुझे ऐसे दिन स्टार्ट करना चाहिए जो जिस जहाँ से शिव का उत्सव मनता है. So it's going to make a very, very wide, a very long painting on this particular basis, taking all techniques of and crafts from the indigo. And she's basically an artist. That's a mixture of art and craft together. Suppose I'm doing this. This will be in white. Yeah. And it will reverse, like a negative, positive film. Mm-hmm. We Indians, we invoke our gods before we start something. Yeah. Shiv is the creator. He is also the destroyer. There is a perpetual destruction and creation happening together. Okay. I will do different. Yeah, I've done sketches. It's all related to the creation. This is the beginning of the creation. And I will go till destruction. What I have done in the it's not a design, it is basically the desire of human beings, exactly. Also the snake of Shiva, yes. And also the sperm, yes, from exactly. Where the creation cannot be complete till both Shakti and Shiv are there combined. And so that's the acceleration also, that's part the beginning of the universe, and therefore I started with this, you know, yes, the whole story would start from creation. Mm-hmm. So this was the first painting which I wanted to to start with. You know, Earth is one planet which has inside of it, yes, the sky and the water. And that's why we are using this Dabu. That is Earth. That is this Earth element which we are making. Dabu is Earth, Earth only. And the indigo would be for me the sky and the sea. The all my life, this was my endeavor. Yes. To work only on the Panch Tattva. Yes, that's very important. All three important elements, yes, basic elements are here. Yes. We in India believe in five elements. Most of the world believes only in four elements. Yes. This is the second time I am working with Dabu. I experimented when I came 2 months back. Yes, and then yes, you did it very I well. Thought that I will accept the challenge which is thrown on me from the universe. Yes, yes. And let's see if I can do this. This will only happen with divine intervention and divine help. The whole universe has to work with me. You know, Dabu is a very difficult medium because this doesn't spread easily. Yes, yes, yes. I'm taking more than required time. So I want this. I'm taking this just to show the world that we in India are self-sufficient. We are enough. We are more than enough. We are creating a legacy for our children that, you know, you can survive and you can survive better with indigenous products of India. I want to talk about this concept everywhere, whatever, wherever we can. Mm-hmm. This is the way to spread the culture and the intangible assets of India. Exactly. डार्क होना चाहिए या लाइट होना चाहिए?
टॉप लाइट होना चाहिए इधर से प्रपोज। हाँ, हमेशा ऊपर की तरफ, नीचे से नीचे से गहरे से। हाँ, तो ऐसे हम पकड़ेंगे, ये आर्ट का वो पर्सपेक्टिव ये ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है ये हमारा ऊपर आएगा, ऊपर आएगा जिसको रंग हम ऊपर से डालेंगे ना। तो ये देखो, ये ऐसे किया, ये बाल्टी में डाला, मग निकालो और इस बाल्टी में इसको ऐसे छोड़ दिया हमने, ठीक है। पानी डालो, फड़फड़ाहट मत करना, हवा नहीं लगे जाओ। तो अब हमने इसको उठा लिया, अब हमें क्या करना होगा? एक मिनट इसको खोल, डाल दे, नीचे नहीं बैठे, यही ऊपर ऊपर ही रख और खोल। सफेदी जो है ना वो हट जाएगी इससे, ज्यादा फड़फड़ाए मत, एक दफा और अंदर रख, मतलब सफेदी कहीं नहीं रहेगी, कहीं कहीं अगर सफेदी रह गई होगी ना वो इससे कवर हो जाएगी। समझ गए? निकाल दो, इसको वापस डाल दो धीरे, ज्यादा फड़फड़ाहट नहीं हो, खोले से डाल दो, एयर बबल बचाने के लिए ना, नीचे करके, नीचे करके, और नीचे, और नीचे, और नीचे, ठीक है। और डाइंग आप करवाना 12 बजे बाद, लेकिन टेक्सचर्स प्रोमिनेंट है। सतीश भैया बताइए आप क्या करने जा रहे हैं? इस पे हम डाई करने जा रहे हैं। अच्छा, हाइड्रो की मशीन है ये। ओके, तो इसमें हम ये सादा कपड़ा डालेंगे, ठीक है, चारों तरफ डालेंगे। अच्छा, और डालने के बाद इसको इसके अंदर चारों तरफ लगा देंगे, ठीक है। ये लगा दिया, ठीक है। इसके बाद इसको चला देंगे, तक चलाना है इसको, बस अभी तक खोलिए। देखो, ओके, ठीक है, ऐसे ऐसे
हाँ तो आप उसको थोड़ा डेंस मतलब उस पर ज्यादा डालोगे तो ऐसा बनेगा ना, हमें डेंस बनाना है ना। हाँ बुन बुन थोड़ा बनाना, हाँ तभी गिरेगा। और डाल कटोरी से डाल दो, कोई दिक्कत अभी तो हम कुछ एब्स्ट्रैक्ट में निकालेंगे, तो तुम डालोगे। ये बूंदी बनाते हैं ना शादी में वैसे उसी का तो ये है, बेसन को तो घोलते ही। हाँ बोलेंगे तब जाना, रुक जाओ। The layer upon layer, the layers of life, सतह पर सतह, सतह के विविध आयामों से गुजरता हुआ ये नीलोद्भव, ये हमारी अनुभूतियों का एक नया विस्तार है, एक नया आयाम है, जिसे हम बिल्कुल एक नए संदर्भ से देखना चाहते हैं। और कला की जो विविध संवेदनाएं हैं, जो विविध पहलू हैं कला के, उनसे जुड़ा हुआ है यह सारा रचना संसार, जिसमें संगीता गुप्ता अपने बिल्कुल नए उपक्रम और नए अनुभव के साथ में एक नए विश्व को रचने जा रही हैं, जो नील का विश्व है। और ये नील का जो विश्व है वो ब्रह्मांडीय चेतना के साथ जुड़ा हुआ है, जस्ती से समस्ती की ओर जाने वाला ये संदर्भ है। और एक बड़ी बात यह है कि इसके लिए संगीता पूरी तैयारी के साथ में दिल्ली जाइए, और प्रारंभ में ही कुछ स्केच के साथ में कुछ किताब में अपनी स्केच बुक में उन्होंने कुछ स्केच तैयार किए, और विशेष रूप से शिव शक्ति के विविध स्वरूपों को, विविध आयामों को लेकर के एक पूरे जीवन दर्शन और प्रतिबद्धता के साथ संगीता ने काम को शुरू की है। और उन स्केचेज के माध्यम से प्रारंभ में इन्होंने तकनीक का या जो क्राफ्ट की तकनीक है उनका उपयोग किया, और उसके बाद उन तकनीकों का इस्तेमाल करते हुए कला के विविध रूपों से इसे जोड़ा। तो ये जो हमारा जो रचनाशील जो उद्यम है और एक नया जो संसार है जिसका हम निर्माण कर रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं कि कलाकारों को और क्राफ्टमैन को एक बहुत बड़ी दुनिया में हमें ले जाना है, एक बड़े सपने को हमें संजोना है, साकार करना है। नहीं अभी ओवरलैप कीजिए। उधर से इधर चलते रहिए और कोशिश करें कि हमारा रंग कपड़े के बाहर नहीं जाए।
अभी जो पिक्सल्स भरे हुए नजर आ रहे हैं ना, बाद में वो खुले नजर आएंगे। और अब ये जो ओवरलैपिंग करेंगे ना, ये ओवरलैपिंग उस पे रंग को गहरा करती जाएगी। हाँ जी, इस टेक्निक में सबसे बड़ा एक ही खतरा है कि रंग बहुत ज्यादा लगता है। अच्छा, कंजम्पशन बहुत ज्यादा होती है। Thank you.
Mm-hmm.